तो फ्रेंड्स आज मु बहुत समय है आसिक पकईला ट्राए कला कि बिल्कुल ही माछ लगुन गोटे माछ लगी भल साइजटा कि खसीगला आउ कि देखिए बर्तमान आम प्रथम शिकार हो सारी भल साइजटा पाखापाखि 700 भाया हम 700-800 ग्राम भाया बहुत लेट रे फ्रेंड्स अटैक कला कि पूरा तगड़ा अटैक कला कि भाई वीडियो रिकॉर्डिंग कर पारे कि चलते आम प्रथम शिकार हो सारी। तो फ्रेंड्स आपने देखिपे आम जो आज स्पॉट को आसू कौ भाया स्पॉट पूरा प्योर जो स्नेक हेड रुहती से भाया जगह को आसू पूरा अलग टाइप आज शिकार हम। तो वीडियो पूरा शेष पर्यटन देखिए। आज कास्टिंग स्टार्टिंग कर पिंटू पूरा बहुत ध्यान सहित पिलाटा माछ धरुची। तो फ्रेंड्स आज 3 पीस शिकार होती भल भल साइजर शिकार होती। तो चलते आपको ओजाड़ी देखा तले तो केड़े केड़े माछ आ सबुठ बड़ माछटा गोटे पड़ा तो सी कौन कला मुझे कहबी। तो देखो केड बड़ साइज तो सबुठ बड़ माछ हो देखिए तो यहाँ हूँ सबुठ बड़ ये पाखापाखि फ्रेंड्स 2.5 किलो प्लस हम 3 किलो भाया हम आगुरा सब किले प्लस है बहुत बड़ बड़ यहाँ पाखापाखि 1.5 केजी प्लस हम यहाँ कि सबुठ बड़टा फ्रेंड्स पूरा अंटा उंचा आ देखिपे मो मेसीन पूरा भांगीदेला जो आम रडटा नुह पूरा डैमेज करदेला पूरा फ्रेंड्स अलग टाइप अटैक करथिला आ पूरा तगड़ा फाइट कला। ठीक अच्छे तो आपने वीडियो पूरा शेष पर्यटन देखिए तो पूरा मजा आसो। पिंटू गोड़े के आसला ना गंगे गोड़े के आसला भाया लगुच। तो फ्रेंड्स एठी आम ऑलरेडी बहुत सारा माछ धरीचु आईना बर्तमान कास्टिंग चली कहीं सीना गोटे मछटा बाहर था भल साइज्र से देखा लगुच कौन आ मु पूरा पानी भितर पशिकी माछ धरची आ पिंटू भी पानी भितर पशिकी रेकर्डिंग करची ओपी ओपी। तो फ्रेंड्स मु ऑलरेडी बहुत थर कास्टिंग कलानी किंतु से माछटा जो बाहर था भल साइज्र कहीं लगुनि मत लगुच चमकी जो बेंगटा पड़ा दोल किना पड़गला प्रथम थर से चमकी सी गोटे पड़ेगा। तो चलते टे स्पॉट चेंज करवा अन्य जगह टे पकेवा आउे इे सैड को आसचु देखा जो ये लगुच कौन माने जो ये भाया जगह नुह कि फ्रेंड्स ये भाया जगह ही मैंने स्नेकेड बेसी रुहति कहीं देखिपे ये हूँ नुह कि मैंने नईटा जा साइड जो अच्छी ये भाया जगार ही मैंने मछरा कौन कहले पूरा इलाका बनईक रुहति ये भाया जगह। आ मत बहुत सारा भाई मैंने कमेंट कर भाई आपणकर जो रड आनी रिल आनी कौट आनी आउ केते टंका। तो फ्रेंड्स मुझे जो रडटा यूज करुँचे गोटे चाइन कंपनीटा गोटे कौन तो यहाँ मत पड़ा 800 टका आ जो रिलटा मुझे यूज करुँचे हूँ येलो कंपनी 5000 तो यहाँ बहुत स्ट्रंग रिलटा तो यहाँ मुझे यूज कर फ्रग यूज कर मो फ्रेंड्स मल्टीपल फ्रग अच्छी। तो गोटे हूँ मुझे यहाँ प्राय यूज कर कलाटा कहीं ना भल आटाक आसे कलाटे यूज कर मो 4-5टा कलरफुल अच्छी आहरी माने बेंग अच्छी। ठीक अच्छे भल भल माने 4-5 टका बेसी बेंग अच्छी तो भल भल बेंग अच्छी कि प्राय तो यहीटा यूज कर मत ये भल आटाक मैंने आस। ठीक अच्छे आ बहुत माछ खसुँच भी। तो चलतु तो मोर जो सेटअपटा फ्रेंड्स पाखापाखि केते टका मुझे कहीदे ये जो आम रिलटा यहाँ पड़ता फ्रेंड्स 1400 टका ये जो मेसीनटा आईटा हूँ येटा आम रडटा हूँ 800 टका ता सहित आमर जो रिलटा जो सॉरी आमर लाइनटा आनी जो सूताटा आनी से फ्रेंड्स गोटे मालेसिया गोटे के 35 mm बोधे आनी ना कौन रिलटा जो सूता आनी से पड़ा पाखापाखि 300 टका यहाँ ब्रेडेड लाइन तापर हूँ आमर हूँ जो फ्रगटा से पड़ा 250 टका। तो एमती टोटाल 250 सी वाला 300 धन्य 250 300 के हूँ 550 आ रडटा हूँ 800 टका टोटाल हूँ 800 500 1350 तापर आमर जो रिलटा हूँ 1400 टका टोटाल होगा आमर 1300 2600 2700 2750 धन्य 3000 टका भितर तो मोर सेटअपटा फ्रेंड्स 3000 टका भितर माने केवल यहाँ पकड़ापी ता सहित पुणी मो आहरी बहुत किसी अच्छी जोरा कि माने वीडियो बनाने मत साहाଯ୍य करुँची। तो चलतु आपड़ जहाँ भी जब किणा चाहूँगी जेकोसी प्रोडक्ट किणा चाहूँगी मु फ्रेंड्स तापर गोटे डेडिकेटेड वीडियो बनैबी। तो आपको फ्रेंड्स जो भल प्रोडक्ट आप पाइपर तो तापर गोटे भल वीडियो बन गोटे मछटा गोड़े फ्रेंड्स। ठीक अच्छे भल साइजटा गोड़े आसाला
तो आउ थे पकईकि देखिए माछ लगुच कौन। तो हाँ कौन कहूँ मु ना आमर हूँ जहाँ भी आपंकर प्रडक्ट दरकार तो मुझे डेडिकेटेड वीडियो बनैबी जमी आप भल प्राइस रे भल जिनस पाइपर आदि आप फिशिंग कराया चाहते आप लंग लास्टिंग जमी से यूज करेंगे। तो चलतु आमर कौन हो देखा जाऊ धरी पकई जोटा मछटा कि खसीगला फ्रेंड्स खसीगला सेव लगे लगुनि सेव लगे लगे जीवन भर कि जाए शो पुणी आउ खाया इच्छा हम आउ थे खाया इच्छा हम तो फ्रेंड्स वीडियो पर शेष पर्यटन देखिए ये कौन आटाक ना आसे पूरा अलग टाइप आटाक आसे पूरा भल भल साइज माछ लगे। शुआ काटी आइला खप कि धरला मझे दिन आसती गोटे दिन ब्रिज माछ फसिलानी कि
କାଳେ ଲାଗିଯିବ ତା ଭୋକ ହଉଥିବ। ସେ ତିନିଟା ଖସିଗଲେ ଭଲ ଆଟାକ୍ ହେଇଛି ତିନିଟା ଯାକ। ଫାର୍ଷ୍ଟଟା ବାଗ ହେଇଛି ମୁଁ କହିପାରିବିନି କିନ୍ତୁ ଆଉ ଦୁଇଟା ନଗାଇ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଆପଣମାନେ ତ ଦେଖିଲେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସଲି ମାନେ ଯେଉଁ ବଡ଼ ବଡ଼ ମାଛ ଗୁରା ସବୁ ଆମର ଏଇ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରୁ ଖସିଲେ ତିନିଟା। ତ ସେଥିପାଇଁକା ବହୁତ ମନ ଦୁଃଖ କାହିଁକିନା ମାନେ ଧରିପାରିଲେନି ଠିକ୍ରେ ମାନେ ବହୁତ ବଡ଼ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ ବହୁତ ମାନେ କ୍ୟାମେରା ସେମିତି ଜଣାପଡ଼ୁନାହାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଭାଇ ବହୁତ ସତରେ ବହୁତ ୱେଟ୍ ଥିଲା ଆଉ ବହୁତ ବଡ଼ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ କିନ୍ତୁ ଭାଇ ଆଜି ସବୁ ମାଛ ଖସିଗଲେ। ଆଉ ତିନିଟା ଯେଉଁ ଧରା ହେଇଛି ସେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଧରା ହେଇଥିଲା ଆଉ ସେଇଟା ପୁଣି ପୁରୁଣା ରଡ଼ରେ। ଆପଣମାନେ ତ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଦେଖିଥିବେ କେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ମାଛ କିନ୍ତୁ ଏଠି ଯେତେବେଳେ ମାଛ ଲାଗିଥିଲେ ତ ସବୁତିକି ଖସିଗଲା। ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଆଟାକାରକ ଦେଖେଇଲି ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଏଇଠି ଆଉ ଗୋଟେ ମାଛ ଗୋଡ଼େଇକି ଆସିଥିଲା ସିଏ ବି ଖାଇପାରିଲାନି। ମାନେ ଏମିତି ବହୁତ ଆଟାକ୍ ଏଇ ଗୋଟାଏ ଜାଗାରେ ଆସିଥିଲା। ତ ଫାଇନାଲି ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଫିସିଂ ଶେଷ ହେଇଗଲା ଆମେ ଯିବୁ ହେରି ଏବେ କାହିଁକିନା ଆଉ ତ ସେମିତି କିଛି ଆଟା ଫାଟା ଆସିଲାନି। ସେ ତଳପଟେ କିଛି ଆଟାକ୍ ଆସିଥିଲା କିନ୍ତୁ ଆଉ ସେମିତି କିଛି ଆଟାକ୍ ବେଶୀ ଆସିନଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଏଇ ଜାଗାରେ ନା ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ପୁରା ମାଛ ଭରା ଥିଲେ ଭରା ମାଛ ପ୍ରବଳ ଆଉ ସବୁ ବଡ଼ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର କିନ୍ତୁ ଏଠି ଖସିଲା ପରେ ତାପରେ ଆଉ କେହି ଲାଗିଲେନି। ତାପରେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଆମେ ଅଲଗା ଜାଗାକୁ ଯାଇଛୁ ଆଉ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଜାଗାକୁ ଯାଇ ଫିସିଂ କରୁଛୁ। ସେସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଆଗକୁ ଆସିବ ତ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ରଖନ୍ତୁ ଆଉ ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ମୁଁ ଯେବେ ବି ଏମିତି ଫିସିଂ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିବି ତ ଆପଣମାନେ ପ୍ରଥମେ ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କଲା ପରେ ପାଖରେ ଯେଉଁ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ ଆସିବ ତାକୁ କ୍ଲିକ୍ କରିବାକୁ ଜମାରୁ ବି ଭୁଲିବେନି। ତ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ଜବରଦସ୍ତ ଫ୍ରେଶ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପାଇଁ ବାଏ।